अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे करेले का प्लांट है और इसका कुछ फ्रूट जो होता है ना स्टार्टिंग में वो जड़ जाता है ऐसे पीला होके, तो वो ख़राब हो जाता है। कुछ फ्लावर्स जो होती हैं ना, फीमेल फ्लावर्स, वो हमें फ्रूट नहीं देते हैं। जो मेल फ्लावर्स होते हैं ना वो हमें फ्रूट देते हैं। जैसे कि यहाँ पे ऊपर एक मेल फ्लावर जो है वो लगा हुआ था और उस पर जो है वो ग्रो होना शुरू हो चुके हैं करेले। तो आप भी ऐसे वेजिटेबल गार्डनिंग जो है वो अपने होम टेरेस पे या फिर अपने किसी बगीचे में कर सकते हैं और गर्मियों और सर्दियों की सब्जियां जो है वो ऑर्गेनिक एंजॉय कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें।